हाय गाइस, अगर आपका इंडक्शन गर्म हो रहा है, छोड़ रहा है, तो इस कंडीशन में आप लोग क्या करिएगा, इसको खोलिएगा और सबसे लास्ट में देखिएगा ये वो प्रीसेट लगा हुआ है। ये प्रीसेट को क्या करिएगा आप लोग, ये प्रीसेट को यहाँ से यहाँ को जम्पर मार के सोल्डिंग कर दीजिएगा। प्रीसेट को डायरेक्ट करिएगा, देखिएगा ये प्रॉब्लम आपका नहीं आएगा। नहीं तो ये आप लोग ये प्रीसेट को नया भी लगा सकते हैं। इस तरह से प्रॉब्लम आएगा तो आप लोग ऐसा करिए तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। कोई भी इंडक्शन में हो ये प्रॉब्लम नहीं आएगा।